हेलो बच्चों। ओह माय गॉड, ये हमारे कितने सारे अच्छे अच्छे खिलौने हैं। ओह माय गॉड उड़ी बाबा, ये कितने अच्छे अच्छे खिलौने हैं। ओह माय गॉड, ये हल्क तो डंपर के ऊपर बैठा हुआ है। ओह हो, यहाँ पर तो घोड़ा और ये हमारा बड़ा सा ट्रैक्टर। उड़ी बाबा, ये कितना अच्छा, वो तो सोनालिका ट्रैक्टर है। ओह माय गॉड, अरे उड़ी बाबा ये क्या हो गया, ये तो सारे तालाब में गिर गया। इन सभी को तो हेल्प करना पड़ेगी। ये सारे खिलौने हमारे तालाब पे कैसे आ गया। ओह माय गॉड, ये थैनोस भी उल्टा पड़ा हुआ है। ओह ओ नो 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 नो, ये क्या हो गया। ओ माय गॉड उड़े बाबा, ये तो बहुत बुरा हुआ। इन सभी को आप मदद करना पड़ेगा। ओ माय गॉड, यहाँ पर हमारे बस भी गिरा पड़ा है। ओ यहाँ पर हमारे मारुति भी। ओ माय गॉड, ये क्या हो गया उड़े बाबा। ओ हो, ये क्या हो गया हमारे साथ। ओ माय गॉड, इन सबको बचाना पड़ेगा। एक कैप्टन अमेरिका है, आयरन मैन है, हल्क है। ओ माय गॉड, यहाँ पर हमारा घोड़ा है, जॉकी है, और हमारा बड़ा सा ट्रैक्टर। ओ माय गॉड, ये कितना अच्छा ट्रैक्टर है। ओ माय गॉड, यहाँ पर तो काऊ गिरा पड़ा है। ओ माय गॉड, चलो इनको सीधा कर देते हैं। बहुत बढ़िया उड़ी बाबा, ये कितना अच्छा काम किया। ओ माय गॉड, यहाँ पर तो डोरेमोन भी गिरा पड़ा है। ओ माय गॉड, चलो डोरेमोन को सीधा कर देते हैं। चलो चलो, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया उड़े बाबा, ये कितना अच्छा। ओ माय गॉड उड़े बाबा, ये कितना अच्छा हुआ है ना। ओ माय गॉड, ओ नो, ये क्या हो गया। ओहो, ये तो हाथी हमारे गुड़िया को खा जा रहा है। ओ माय गॉड, चलो चलो इन सबको बचा लेंगे। बहुत बढ़िया, किल्स की मदद से बचाएंगे। हम लोग किसी की मदद लेके आते हैं। चलो बच्चों, चलो चलो मदद लेके आते हैं। हमारा हल्क मदद करेगा। ओह माय गॉड, ये हल्क आ गया हमारा। चलो चलो हल्क, हमारे हाथी को भगा दो एक लात मार के। बूम, बहुत बढ़िया। ओह माय गॉड, चलो चलो हमने बचा लिया। थैंक यू हल्क। चलो चलो, ओह माय गॉड, यहाँ पर तो एक और है, इनको भी बचाना पड़ेगा। ओह माय गॉड, चलो हल्क इनको भी बचा दो। बूम, ओह माय गॉड, हमने इनको भी भगा दिया। बहुत बढ़िया, हमने दोनों गुड़िया को बचा लिया है। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। यहाँ पर तो गुड़िया उल्टा से लेटा पड़ा हुआ है। चलो चलो, गुड़िया को हम लोग उसके माँ के पास ले जाते हैं, उनके दोस्तों के पास ले जाते हैं। बहुत बढ़िया, चलो चलो गुड़िया लोग, तुम्हारे दोस्तों के साथ रहो। ओ कितने सारे गुड़िया है हमारे पास। ओ ये तो नया गुड़िया है हमारे पास नया आया है। बहुत अच्छे। ओ माय गॉड, कितने अच्छे अच्छे गुड़िया है हमारे पास। ओ रे बाबा, ये तो हमारा क्यूट सा, ओ ले ले ले, कितना अच्छा क्यूट सा हमारा गुड़िया है। ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, यहाँ पर तो शेर का मुखौटा। ओ ओ नो, ये क्या हो गया, ये तो हमारे और एरोप्लेन चढ़ गया। ओ माय गॉड, चलो चलो एरोप्लेन को निकाल लेते हैं, ये हमारा घर टूट जाएगा। चलो एरोप्लेन, इसको उतार लेते हैं। बहुत अच्छे, चलो चलो एरोप्लेन को उतार लेते हैं बच्चों। बहुत बढ़िया, हमने उतार लिया। ओ माय गॉड, ये तो हमारे घर को तोड़ देता है। इसको घर पे किसने चलाया है। ओ माय गॉड, चलो चलो इनको चला के छोड़ देते हैं। बहुत बढ़िया, चलो एरोप्लेन इधर से जाओ तुम। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, तो इधर से जाओ। बहुत बढ़िया। ओ माय गॉड, हमने घर को बचा लिया। ये घर तो हमारा तोड़ देता, ये कितना अच्छा हमारा घर तोड़ देता हमारा घर। चलो चलो, इन दोनों शेर को हम यहाँ से ले जाते हैं। बहुत बढ़िया, चलो चलो तुम लोग यहाँ से चलो, तुम लोगों को जंगल पे ले जाना पड़ेगा। बहुत बढ़िया, इनको ले चलो, यहाँ से ले चलो। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। ओ हल्क यहाँ पर बैठा हुआ है, ये तो आराम कर रहा है। ओ माय गॉड, ये डंपर के ऊपर आराम कर रहा है। बहुत अच्छे, चलो चलो हल्क को यहाँ पर रहने देते हैं। ठीक है बच्चों, बहुत बढ़िया, थैंक यू हल्क, तुमने हमारी मदद की। चलो चलो बच्चों, हम लोग अब क्या करेंगे। ओ माय गॉड, ये तो केकड़ा है, ये भी तो हमारे पास नया आया है। ओ माय गॉड, ये कितना अच्छा केकड़ा। ओ माय गॉड, ये तो बहुत बढ़िया लग रहा है। ओ माय गॉड, ये कितना बढ़िया है ना बच्चों। चलो चलो इनको यहाँ पर रख देते हैं। बहुत बढ़िया, चलो केकड़ा तुम यहाँ पर रहो। ठीक है, तुमको हम बाद में देखेंगे, हम तुमको कल देखेंगे। तब तक हमारे चैनल को बच्चों सब्सक्राइब कर दो। ठीक है बच्चों, ऐसे ही वीडियो पाने के लिए चलो इनको हम गुड़िया के पास रख देते हैं। बहुत बढ़िया, ये हमारे सारे गुड़िया यहाँ पर बैठा हुआ है होली और रंगों के पास। बहुत अच्छे, कितने अच्छे अच्छे रंग है हमारे पास। बहुत बढ़िया, चलो बच्चों अब हमको इन सबको निकालना पड़ेगा। बहुत बढ़िया, पहले आएगा हमारा ट्रैक्टर, ट्रैक्टर की मदद लेंगे और हमको एक एक करके बचाना पड़ेगा सभी को। चलो चलो बच्चों, ये लोग सभी तालाब पे गिरा पड़ा है। चलो हम लोग पहले मारुति को बचाएंगे, तो हम ट्रैक्टर के ऊपर लोड कर देते हैं। चलो चलो मारुति को हम ट्रैक्टर के ऊपर ले जाते हैं। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, चलो ट्रैक्टर इसको ले जाओ। बहुत बढ़िया हमने काम किया है। चलो चलो इनको ले जाओ, ले जाओ। बहुत अच्छे, तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो बच्चों। बहुत अच्छे, चलो चलो इनको ले गए हमारे ट्रैक्टर। बहुत बढ़िया, हम अब किसकी मदद करेंगे। ओ माय गॉड, ये तो बस की मदद करना पड़ेगा, ये तो उल्टा पड़ा हुआ है। ओ माय गॉड, चलो ट्रैक्टर को बुलाते हैं। बहुत बढ़िया, ट्रैक्टर आ गया। हम बस को हमारे ट्रैक्टर के ऊपर चढ़ा देते हैं। चलो बच्चों, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, चलो ट्रैक्टर इनको ले जाओ। हम लोगों को बहुत काम करना है आज। बहुत बढ़िया, हमारे सारे खिलौने आज तालाब में गिर गए। ओ माय गॉड, इसका पानी भी कितना ब्लू है। ओ माय गॉड, यहाँ पर तो स्पाइडरमैन गिरा हुआ है, भीम, खरगोश, थैनोस, या हमारा मयूर। ओ माय गॉड, ये पीकॉक भी गिरा हुआ है। ओ माय गॉड, चलो चलो डंपर को ले जाते हैं। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, डंपर हमारी मदद करेगा। बहुत बढ़िया, हम लोग खरगोश को अंदर डाल देते हैं। बहुत बढ़िया, चलो और थैनोस को यहाँ पर गिरा देते हैं। बहुत अच्छे, चलो थैनोस तुम निकल जाओ,
तुम्हारा हमारे पानी का रंग बिल्कुल एक है। ओह माय गॉड, चलो चलो इन दोनों को ले जाते हैं यहाँ से। बहुत अच्छे बहुत अच्छे। चलो थैनोस मत गिरो। ओह माय गॉड, ये थैनोस गिर गया। चलो चलो थैनोस को उठा लेते हैं। बहुत अच्छे। चलो चलो तुम लोग यहाँ पर रहो, ठीक है। बहुत अच्छे। हम लोग और को बचाएंगे, स्पाइडरमैन और हमारे भीम। ओह माय गॉड, ये भीम को क्या हो गया? ओहो हो, ये भीम को तो उठाना पड़ेगा। चलो चलो हम लोग ट्रक लेके आ गए। भीम टेंशन मत करो, बहुत बढ़िया। हम लोग भीम को चढ़ा दिए और हम स्पाइडरमैन को चढ़ा लेंगे यहाँ पर। स्पाइडरमैन बहुत शैतानी कर रहा है आजकल, ये तो तालाब पे भी आ गया। ओह माय गॉड, चलो चलो इनको ले जाते हैं। बहुत अच्छे। अरे स्पाइडरमैन गिरो मत, चलो तुम यहाँ पर लेट जाओ। बहुत बढ़िया। चलो बहुत अच्छे बहुत अच्छे, तुम लेटो। बहुत बढ़िया, हम लोगों ने इन दोनों को बचा लिया। चलो चलो हमारे ट्रक ले जाओ इसको। बहुत बढ़िया, तुम लोग यहाँ पर रहो। बहुत अच्छे। अब हमारे ओ माय गॉड, ये तो पिकॉक। ओ माय गॉड, और एक खरगोश और पिकॉक, इन दोनों को बचा लेने से हमारा काम हो जाएगा। बहुत बढ़िया, हमारा छोटा सा ट्रैक्टर आ गया। चलो चलो हम ट्रैक्टर पे खरगोश को चपा लेते हैं। खरगोश आ जाओ, तुम ट्रैक्टर पे चढ़ जाओ। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो खरगोश को हम ले जाते हैं और वहाँ पर रख देते हैं। बहुत बढ़िया बच्चों। चलो चलो खरगोश, तुम ज़्यादा शैतानी मत करो। चलो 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 इनको ले जाते हैं। उड़ी बाबा, ये हमारे काम कितने अच्छे तरीके से हो गया है। ओह माय गॉड, चलो चलो ट्रैक्टर इनको ले जाओ। बहुत बढ़िया, हम लोग सारे काम कर लिए। बहुत बढ़िया, तुम लोग दूसरी बार पानी में मत आना, ठीक है। बहुत अच्छे, ये हमारे सारे खिलौने हम लोगों ने बचा लिए। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। चलो चलो अब हमारे पीकॉक गिरफ रहा है। अरे इसके ऊपर तो आयरन मैन चढ़ेगा। ओ माय गॉड, चलो चलो आयरन मैन इनके ऊपर चढ़ जाओ। बहुत बढ़िया। उड़ी बाबा, ये तो चढ़ गया। ओ माय गॉड, पीकॉक के ऊपर आयरन मैन। बहुत बढ़िया, ये कैसा हुआ? ओ माय गॉड, चलो चलो तुम यहाँ पर रहो। बहुत बढ़िया। अरे आयरन मैन गिरो मत बाबा। बहुत बढ़िया, वो कितना अच्छा है। ओ माय गॉड, सारे खिलौने हम लोगों ने बचा लिए। बहुत बढ़िया। अब हम खिलौने देखने जाएंगे। ओ माय गॉड, ये हमारे कितने अच्छे अच्छे खिलौने। ओ माय गॉड, ये तो हमारा झूला, पहला झूला है। ओ माय गॉड, ये कितने अच्छे अच्छे झूलो है। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ये तो हमारा जो कि, अरे चलो इनको नहा लेते हैं बब्यो। ओ माय गॉड, ये हमारे नहा लिया। बहुत बढ़िया, ये तो नया हो गया। बहुत अच्छे, तुम यहाँ पर रहो झूले के पास। बहुत अच्छे। चलो चलो हम दूसरे झूले को देखते हैं। ओ माय गॉड, ये दूसरे झूला हमारे कितना अच्छा है ना। बहुत अच्छे झूले हैं हमारे, दो दो झूला। ओ माय गॉड, चलो बच्चों तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। कल हम फिर आएंगे अच्छे वीडियो लेके और नए नए खिलौने लेके। चलो आयरन मैन और हल्क को हम ले जाते हैं, इन दोनों ने हमारे बहुत मदद किया है। ओ माय गॉड, चलो थैंक यू हो। बहुत बढ़िया, चलो इनको यहाँ पर रख देते हैं। बहुत अच्छे, हमने सारे काम कर लिए। बहुत अच्छे बहुत बढ़िया, हमारे सारे खिलौने इकट्ठे हो गए हैं। यहाँ पर हमारे गुड़िया लोग होली खेल रहे हैं, है ना बच्चों। इन लोगों को होली खेलने देते हैं। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया है। इन सब तो रंगों पे बैठा हुआ है। चलो बच्चों हम आते हैं। बाय बच्चों, हम कल फिर मिलेंगे नए वीडियो के